एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है एनजे टीवी न्यूज की एक और नई वीडियो में। चलिए जान लेते हैं आज पूरे देश में कैसा रहने वाला है मौसम का हाल। वीडियो शुरू करने से पहले हमें कमेंट सेक्शन में अपने जिले का नाम जरूर बताएं। साथ ही चैनल को सब्सक्राइब कर पास बेल आइकन को जरूर दबाएं। मौसम अलर्ट। पश्चिमी उत्तर प्रदेश, उत्तराखंड और मध्य प्रदेश के अलग अलग स्थानों पर बहुत भारी वर्षा की संभावना है। व्यापक बारिश और तूफान से अरुणाचल प्रदेश, असम, मेघालय, उप हिमालय, पश्चिम बंगाल, सिक्किम, उत्तराखंड, मध्य प्रदेश, कोकण, गोवा, विदर्भ और तटीय कर्नाटक प्रभावित हो सकते हैं। अरुणाचल प्रदेश, असम, मेघालय, नागालैंड, मणिपुर, मिजोरम, त्रिपुरा, हरियाणा, चंडीगढ़, दिल्ली, पंजाब, हिमाचल प्रदेश, जम्मू कश्मीर, पूर्वी राजस्थान, कोकण, गोवा, मध्य महाराष्ट्र और छत्तीसगढ़ के अलग अलग स्थानों पर भारी वर्षा हो सकती है। देश के बाकी हिस्सों में छुटपुट बारिश की संभावना है। बिजली गिरने की भी संभावना है। मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़ में भारी बारिश की चेतावनी जारी की गई है। मौसम विभाग के मुताबिक मध्य प्रदेश के 17 इलाकों में भारी बारिश का ऑरेंज अलर्ट जारी किया गया है। छत्तीसगढ़ के भी 12 से अधिक जिलों में भारी बारिश का ऑरेंज अलर्ट जारी करते हुए लोगों को सलाह दी गई है। मौसम विभाग ने उत्तर प्रदेश के 36 जिलों के लिए 3 घंटों का डबल अलर्ट जारी किया है। इसमें 13 जिलों में भीषण बारिश तो 33 जिलों में हल्की सी मध्यम बारिश की चेतावनी दी गई है। उत्तर प्रदेश में अगस्त की शुरुआत से ही मानसून लगातार अपनी करवट बदल रहा है। इस बीच कहीं छुटपुट तो कहीं भारी बारिश से मौसम सुहाना है। अब मौसम विभाग ने 59 जिलों के लिए डबल अलर्ट जारी किया है। आंचलिक मौसम विज्ञान नागरिक लखनऊ की ओर से जारी किए गए ताजा अपडेट के अनुसार उत्तर प्रदेश के 16 जिलों में अगले 3 घंटों तक भारी से अति भारी बारिश की चेतावनी जारी की गई है, जबकि 43 जिलों में तेज हवा के साथ ही कहीं छुटपुट तो कहीं छमाछम बारिश के साथ आसमानी बिजली गिरने की आशंका जताई गई है। इन जिलों के लिए जारी किया गया डबल अलर्ट लखीमपुर खीरी, सीतापुर, शाहजहांपुर, पीलीभीत, बरेली, बदायूं, कासगंज, एटा, हमीरपुर, महोबा, झांसी, जालौन, कानपुर देहात में भारी बारिश की चेतावनी है। इसके अलावा सिद्धार्थनगर, संत कबीरनगर, बस्ती, अम्बेडकर, कौशाम्बी, चित्रकूट, फतेहपुर, प्रतापगढ़, रायबरेली, अमेठी, सुल्तानपुर, अयोध्या, गोटा, बलरामपुर, श्रावस्ती, बहराइच, बाराबंकी, लखनऊ, उन्नाव, कानपुर नगर, बांदा, इटावा, ओरिया, कन्नौज, हरदोई, फर्रुखाबाद, मैनपुरी, फिरोजाबाद, आगरा, हाथरस, संभल, रामपुर, मुरादाबाद और इसके आसपास कहीं छुटपुट तो कहीं छमाछम बारिश का अलर्ट जारी किया गया है। इस दौरान आकाशीय बिजली गिरने की भी संभावना है। उम्मीद है हमारे द्वारा दी गई जानकारी आपको पसंद आई होगी। मिलते हैं ऐसी एक और नई वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।